किसान ने आम का जूस निकालकर खिड़की पर रखा। तोता चुपके से आया और सारा जूस पी गया। किसान ने देखा तो गुस्से में आकर तोते को लाठी से मारा। तोता डर गया और जाकर एक पपीते का पेड़ लगाया। रोज सुबह तोता पंखों से पेड़ को हवा देता और हाथ में मग से पानी डालता। कुछ दिनों में पेड़ में पके हुए पपीते लग गए। तोता पपीते तोड़कर ट्रक में भरकर किसान के पास लाया। किसान ने सारे पपीते खा लिए, लेकिन तोते को एक भी नहीं दिया। गुस्से में किसान ने तोते को उठाया और उसे खेत के बीच में अकेले बिठा दिया। फिर तोता बैठा बैठा रोने लगा। फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।